मिडल मैट्रिक इंटरमीडिएट वालों के लिए मौजें लग गई हैं। रेलवेज़ के अंदर काफ़ी ज़्यादा तादाद में नौकरियां आ गई हैं। ओवरऑल पाकिस्तान के अंदर कोटा मुख्तस किया गया है। इसमें कैसे अप्लाई करना है, क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, आप सब ने मुकम्मल वीडियो देखनी है। मेल फीमेल दोनों एलिजिबल हैं। और मुकम्मल वीडियो देखिए ताकि कोई पॉइंट ना मिस हो सके। और आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन पे क्लिक करें ताकि आपको अपडेट जो है वो आसानी से मिलती रहा करें। तो चलिए शुरू करते हैं। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। यहाँ पर मैंने ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट आई है वो ओपन की है। दो एडवर्टाइजमेंट आई हैं, एक तो ये है, एक और भी है। यहाँ पर पहले जो वैकेंसीज हैं वो पहले डिस्कस कर लेते हैं। आप लोगों को मैं बताता चलूँ कि इसमें जो पहली पोस्ट है वो है पॉइंट्समैन की। और इसमें वैकेंसीज जो पोस्ट नंबर ऑफ पोस्ट हैं वो है 64। और इसके लिए मैट्रिक सेकेंड डिवीजन में पास होना चाहिए। अगर इंटरमीडिएट किया है तो आप लोगों को ज़्यादा प्रेफर किया जाएगा, लेकिन मैट्रिक मिनिमम जो है ना वो मैट्रिक है, मैट्रिक सेकंड डिवीजन। और मैट्रिक वाले अप्लाई कर सकते हैं, इंटरमीडिएट वाले अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद गेट मैन की पोस्ट है, इसके लिए मिडिल पास वाले अप्लाई कर सकते हैं, मैट्रिक वाले अप्लाई कर सकते हैं। इसमें 38 पोस्ट हैं। और ये दोनों पोस्ट जो है ना इस एडवर्टाइजमेंट में जो आई हैं, और इनमें मजीद आगे जो इन्होंने कोटा इसमें कैटेगरी बनाई है कोटे की। ओपन मेरिट में 60% जो है ना वो कोटा रखा है रेलवे मुलाजमीन का बेटा, 20%, साबिक सर्विसमैन 10%, और ये तीन बेसहारा 5%, और अकलियती गैर मुस्लिम जो है वो 5% इसमें कोटा रखा गया है। बाकी मजीद यहाँ पर नीचे चीज़ें मैं आप लोगों को डिस्कस करता हूँ। पहले नेक्स्ट एडवर्टाइजमेंट दिखा लेता हूँ। ये दूसरी एडवर्टाइजमेंट है। इसके ऊपर जो है ना कारपेंटर की पोस्ट है और वेल्डर की पोस्ट है। ठीक है, नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पर देखते जाएं, 5 और फिटर की पोस्ट है इसमें 20 है। और पॉइंट्समैन की पोस्ट है इसमें 111 पोस्ट है। और गेटमैन की पोस्ट है 130। इसमें मैट्रिक वाले जो है ना वो कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, और गेटमैन वालों के लिए मिडिल कम अज़ कम मिडिल होना चाहिए। बाकी ये जो दूसरी पोस्ट है इनमें मैट्रिक इंटरमीडिएट वगैरह जो है वो एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इसमें मजीद आगे कि क्या इसमें लिमिट्स वगैरह हैं और क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, क्या ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट होगी या फिजिकल करवानी है। एज लिमिट यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 18 से 25 साल प्लस 5 साल, यानी 30 साल तक इसमें जो है वो एज लिमिट रखी गई है। बाकी मजीद एज लिमिट से रिलेटेड जो है ना वो दूसरे जो कोटे हैं उनमें उनसे रिलेटेड जो है ना इन्होंने मजीद रिलैक्सेशन रखी है, वो आप लोग यहाँ से साथ साथ चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। अब आगे चलते हैं। आगे जो है ना मजीद वही इसमें भी कोटा वही मुख्तस किया गया है, 60%, 20%, 10%, 5%, 5%। आगे मजीद चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर उर्दू में आ जाते हैं ताकि क्योंकि लो लेवल की पोस्ट हैं तो आप लोगों के लिए आसानी हो जाए समझने के लिए। यहाँ पर जो है ना इन्होंने कहा है कि रेलवे मुलाजमीन के सिर्फ बेटे ही रेलवे मुलाजिम कोटा के अहल हैं। एक हल्फनामा के किसी दूसरे बच्चे ने इस सहूलत से फ़ायदा नहीं उठाया है। उम्मीदवार के वालिद माँ को रिश्ता के सर्टिफिकेट के साथ जमा कराना होगा। ठीक है, उसके बाद मजीद चीज़ें यहाँ पर आप लोग नीचे आएँ, और नीचे जो है ना खसूसी रियायत जो दी गई है वही 18 से 25 साल प्लस 5 साल। और आगे जो है साबिक सर्विसमैन, साबिक फौजी वगैरह के लिए ये मजीद इन्होंने रिलैक्सेशन दी है 15 साल की। उसके बाद वफाकी हुकूमत के तहत तमाम असामियों के लिए दर्ज फहरिस्त ज़ातों बुतमत बरादरी वगैरह ये सब के लिए जो है ना इन्होंने 3 साल की छूट दी जाएगी। ठीक है, उसके बाद ये मजीद चीज़ें आई हैं। 10 साल की सरकारी मुलाजमीन और कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन की उम्र जिन्होंने दरखास्तों की वसूली की आखिरी तारीख को मुसलसल सरकारी मुलाजमत के 2 साल मुकम्मल कर लिए हैं उनके लिए जो है वो 10 साल की छूट दी जाएगी। आगे आ जाते हैं जी। अच्छा, जो दौरान सर्विस फौत हो गए हैं उनके जो बेटे वगैरह हैं, बेटी वगैरह है, उनके लिए 5 साल की जो है वो रियायत दी जाएगी। अच्छा, ये जो पोस्ट है ना स्टार्टिंग में मैंने कहा मेल फीमेल के लिए है, लेकिन नहीं, ये सिर्फ मेल के लिए है। अभी मैंने यहाँ पर देखा कि ये पोस्ट जो है ना यहाँ पर बाकायदा इन्होंने लिखा हुआ है, और ये सिर्फ मेल हजरात जो हैं वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आगे आ जाती हैं जी मजीद चीज़ें कि इसमें कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स दस्तावेजात जो हैं वो आप लोगों ने एप्लीकेशन के साथ जमा करवाने हैं। यहाँ पर बताया गया है तालीमी सर्टिफिकेट, जैसे कि मिडल सर्टिफिकेट की सूरत में उसकी तस्दीक तौसीक हेड ऑफ स्कूल से की जानी चाहिए। जो प्रिंसिपल वगैरह होंगे उनसे आप लोगों ने तस्दीक करवानी है। CNIC की कॉपी होनी चाहिए पास।
डोमिसाइल की कॉपी, करैक्टर सर्टिफिकेट की कॉपी होनी चाहिए और साबिक सर्विसमैन की सूरत में डिस्चार्ज सर्टिफिकेट दरखास्त के साथ मुंसलिक किया जाना चाहिए। पासपोर्ट साइज की 3 तस्वीर होनी चाहिए, ठीक है। रिश्ते का सर्टिफिकेट होना चाहिए रेलवे मुलाजिम के बेटे की सूरत में। एक दरखास्त फॉर्म के साथ 4 पोस्टल लिफाफे मुकम्मल एड्रेस और फाल मोबाइल नंबर के साथ मुंसलिक होना ज़रूरी है। 2 दरखास्तों को एक लिफाफे में नहीं लिया जा सकता, यानी जितनी आप लोगों ने पोस्ट सबमिट करवानी है उसके अलग अलग आप लोगों ने लिफाफे जो हैं वो बनाने हैं। आगे आ जाता है दरखास्त जमा करवाना। हर जुमरे के लिए 500 रुपए मालियत का पोस्टल ऑर्डर जो है वो असिस्टेंट पर्सनल ऑफिसर के नाम पे जो है रावलपिंडी के नाम पे मुंसलिक किया जाएगा। पोस्टल ऑर्डर के बगैर कोई दरखास्त कबूल नहीं की जाएगी। आपने पोस्ट ऑफिस जाना है, वहां पर उनको कहना है कि 500 रुपए की मालियत का एक पोस्टल ऑर्डर बनाना है असिस्टेंट पर्सनल ऑफिसर PR रावलपिंडी के नाम, ठीक है। वो साथ आप लोगों ने लगाना है। तमाम तफसीलात बायोडाटा को मुकर्रर दरखास्त फॉर्म पर फराहम किया जाना चाहिए और 16 मार्च 2026 तक आप लोगों ने ये एड्रेस दिया गया है असिस्टेंट पर्सनल ऑफिसर CR सेक्शन डिविजनल सुपरिटेंडेंट ऑफिस पाकिस्तान रेलवेज रावलपिंडी को भेज दिया जाना चाहिए। ठीक हो गया। आगे आ जाती है बात कि इसमें एप्लीकेशन आप लोगों ने फिल कैसे करनी है, सबमिट कैसे करवानी है। ये इन्होंने एप्लीकेशन दी है, लेकिन आप लोग दूसरी एप्लीकेशन है वो ईजी है ज़रा, और उसको मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा और उस लिंक को ओपन करेंगे तो वहां से आप लोग एप्लीकेशन जो है वो डाउनलोड कर लीजिएगा। एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद आप लोगों के सामने कुछ इस तरह से एप्लीकेशन आ जाएगी। यहां सबसे ऊपर जो है ना एप्लीकेशन फॉर द पोस्ट ऑफ, यहां पर आप लोगों ने पोस्ट का नाम लिखना है जिस पोस्ट के लिए एप्लीकेशन भेजनी है, ठीक है। उस पोस्ट का नाम लिख दें। उसके बाद आप लोगों ने यहां अपना नाम लिखना है, यहां पर अपने फादर का नाम, यहां अपनी डेट ऑफ बर्थ, यहां पर एज लिखनी है, यहां डोमिसाइल लिखना है कहां का है, यहां अपना CNIC नंबर, यहां मोबाइल नंबर, यहां दूसरा मोबाइल नंबर लिख दें किसी का भी। उसके बाद यहां रेजिडेंशियल एड्रेस अपने घर का पता लिखें और यहां अपनी फोटोग्राफ जो है वो पासपोर्ट साइज वो लगा दें। नीचे आ जाएं जी। नीचे आप लोगों ने यहाँ सिटी सेलेक्ट करनी है, कहाँ से बिलोंग करते हैं, यहाँ तहसील लिख दें, यहाँ डिस्ट्रिक्ट लिख दें, यहाँ प्रोविंस लिख दें, सूबा लिख दें, ठीक है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से रिलेटेड आप लोगों ने नीचे चीजें ऐड करनी है। राइट योर क्वालिफिकेशन एंड अटैच डिग्री सर्टिफिकेट डिप्लोमा, यहाँ पर आप लोगों ने लिखना है, यानी मिडिल पास है मिडिल लिख दें, यहाँ पर लिख दें मैट्रिक, यहाँ लिख दें इंटरमीडिएट। इस तरह से ये लिख के इनके जो सर्टिफिकेट्स वगैरह हैं, डिग्रीज वगैरह, उनको आप लोगों ने साथ अटैच करनी है। एक्सपीरियंस अगर आप लोगों के पास किसी किस्म का है तो वो यहाँ पर लिख दें कि किस चीज़ का एक्सपीरियंस है। उसके बाद आ जाता है, नीचे आए, अगर कोई गवर्नमेंट मुलाजिम अप्लाई कर रहा है तो उसको NOC की कॉपी जो है वो अटैच करनी पड़ेगी साथ। उसके बाद कोटा, किस कोटे के अंदर आप लोग एप्लीकेशन सबमिट करवा रहे हैं, ओपन मेरिट के अंदर करवा रहे हैं, या आप रेलवे एम्प्लॉय के बेटे हैं, या फिर आप लोग रेलवे डेड एम्प्लॉय के बेटे हैं, या एक्स सर्विसमैन के बेटे हैं, एक्स सर्विसमैन हैं, या फिर माइनॉरिटी से रिलेटेड कोटा है आप लोगों का, या ऑर्फन कोटा है। तो जो भी कोटा है उसके आगे आप लोगों ने टिक कर देना है। इतनी सी बात है। ये एप्लीकेशन लिख के इसके बैक साइड पे आप लोगों ने सारे डॉक्यूमेंट्स अटैच कर देने हैं और इसको जो है वो एक पोस्टल ऑफिस के थ्रू जो है आप लोगों ने सबमिट भिजवा देना है, ठीक है। 16 मार्च तक जो है वो आप लोगों ने इस एड्रेस के ऊपर अपनी अपनी एप्लीकेशन जो है वो भिजवा देनी है, सबमिट करवा देनी है। इसमें किसी किस्म का मसला आता है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, इंशाल्लाह उसका भी जवाब दे दिया जाएगा। मजीद अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जाते हुए वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।